तो जैसे कि आप देख रहे हैं चिकन ऑलरेडी यहाँ थोड़ा डाइस किया हुआ है। आइडियल साइज है चिकन का। मैं ऐसे थोड़े बहुत छेद कर लेता हूँ ताकि जब इसको मैरिनेट करेंगे सब मसाला जो है उसके अंदर भी थोड़ा, हाँ लेकिन ज्यादा नहीं चाहिए, बहुत ज्यादा जितना चाहिए उतना डालो। आई लाइक मिर्ची, सो मिर्ची तो थोड़ा सा, धनिया, गरम मसाला, नमक अभी नहीं, नमक, क्या बात है, हाथ से मिक्स, जीरा पाउडर। वाओ, थैंक यू। आइडियली एक बार ये बन जाए देन यू शुड लेट इट मैरिनेट फॉर एटलीस्ट 12 आवर्स, लेकिन इफ यू आर इन अ हरी 10 मिनट्स इज आल्सो फाइन। तो इस चिकन के लिए तेल की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ती। अगर आप डालना चाहें तो 1 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं। करता है बिगर तेल की चिकन भी बनती है, इसलिए सब इसमें लंबे हो गए। जब वो छोटे बच्चे थे बिगर तेल की चिकन नहीं खा रहे थे, लंबे अभी नहीं। मैंने मेन काम किया है, आप पुट द वाटर। तो जब आप ऐसे करेंगे इसको ज्यादा वायलेंटली मत कीजिएगा। ओह नो, बाद में नमक डालें। नमक तो डाला नहीं ना? डाला, फिर बाद में नमक डालिए। नहीं। ऐसा लुकिंग टू गुड है कि नहीं?